हाँ ये कुर्ला डिपो रेहल ट्रेडर्स जनता होटल के सामने। रे बाप रे, अरे बाप, देखो रे बाप, ये देखो एकदम बिल्कुल तूफान आ गया। आरिफ का बुलाओ, आरिफ का बुलाओ जल्दी से यार। ये देखो, ये देखो रे, एकदम बिल्कुल काला हो गया है वो। सामने ब्रिज नहीं दिख रही है। ब्रिजिया तो दिखता है, बढ़िया काले बता तो परिसीस काले यार बहुत बीचवा वाले डिवाइडर में। और देखो बीच वाला डिवाइडर, देखो बीच वाला डिवाइडर एकदम सामने। हाँ देखो ये भी है सामने। वो देखो बाइक आ रही है। ये बेचारे देखो जा रहे थे ससुराल, रास्ते में इनकी बाइक बुक गई। ये तो हम बाइक हम हटाए थे। हाँ कैसे हटाइए? वो बुलाओ, वो हुआ है ना, हुआ है। हाँ अरे ऐसे